राजकुमार और 3 रहस्यमयी पक्षी। एक राजकुमार को पता चलता है कि दूर पर्वत पर ऐसे 3 पक्षी रहते हैं जो हर प्रश्न का उत्तर जानते हैं। वह कठिन रास्तों से होकर खतरनाक नदी पार करता है और अंत में पक्षियों से मिलता है। वे कहते हैं, जो उत्तर तुम खोज रहे हो वह तुम्हारे भीतर है। राजकुमार समझता है कि सच्ची बुद्धि बाहरी चीजों में नहीं, अपने भीतर के विवेक में है। सीख: आत्मज्ञान सबसे बड़ा ज्ञान है।